إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اس سے پچھلے درس میں آدمی کو اتباع سے روکنے والے اسباب وہ کیا چیزیں ہیں جو ایک آدمی کو قرآن و سنت پر آنے میں رکاوٹ بنتی ہیں, سنت پر عمل کرنے میں رکاوٹ بنتی ہے. کیا کیا چیزیں ہم نے دیکھی تھی؟ نمبر ایک, پہلی چیز کیا رکاوٹ بنتی ہے؟ برے علماء. پیج نمبر 51 پر دیکھیے, 51, برے علماء. برے علماء کیسے رکاوٹ بنتے ہیں, کوئی بتا سکتا ہے؟ علماء سب برے ہوتے ہیں؟ نہیں, بہت سارے علماء اچھے بھی ہوتے ہیں, لیکن جیسے انسان اچھے برے ہوتے ہیں ویسے علماء بھی اچھے برے ہوتے ہیں, کیونکہ وہ بھی انسان ہیں. تو برے علماء کس طرح سے, اور برے علماء اور سردار کیسے وہ ریکارڈ بنتے ہیں, اس میں نہیں ہے, آپ سوچیے, اس میں ڈھونڈی. کبھی آپ کو ایسا لگا نہیں برے علماء ریکارڈ بن رہے؟ ایکسپیرینس نہیں ہے اس کا. ایک یعنی کوئی آدمی آپ سے پوچھے برے علماء کیسے ریکارڈ بنتے ہیں تو آپ کیا بولیں گے؟ نہیں بنتے, بس خلاص. یعنی ہم کو ہر بات کو سمجھنا چاہیے کہ واقعی ہم جو بول رہے ہو کیا ہے, ہم کو معلوم ہونا چاہیے نا کیا بول رہے. کون بتائے گا کھڑے ہو کے؟ برے علماء اور برے سردار کس طرح سے لوگوں کے لیے کتاب و سنت کی اتباع میں رکاوٹ کا ذریعہ بنتے ہیں؟ اور برے سردار یعنی اسلام کو چھوڑنا چاہیے. باپ دادا تو جو دین چلا رہا ہو اسلام آ رہا, اور کون سا کتنا سمپل سوال ہے. بعض اوقات کچھ چیزیں ہم لوگ فور گرانٹیڈ لے لیتے ہیں کہ ہاں بس برے علماء گمراہ کرتے ہیں. کیسا؟ لوگ برے علماء اور برے سردار کی وجہ سے کیوں رک جاتے ہیں کتاب و سنت کی اتباع سے؟ نمبر ایک, علماء کی طرف لوگ بھروسہ ان پہ کرتے ہیں, ان کی بات مان لیتے ہیں, اس لیے کہ چیک کرنے کی طاقت ہوتی ہے؟ نہیں. اس لیے جو برے علماء ہوتے ہیں وہ کسی چیز کو صحیح بول دیں لوگ صحیح مانتے ہیں, غلط بول دیں لوگ غلط مانتے ہیں. تو برے علماء لوگوں کو خواہشات کی وجہ سے غلط معلومات دیتے ہیں جو قرآن و سنت کے خلاف ہوتی ہے, اس سے ہٹ کے ہوتی ہے, اور لوگ آنکھ بند کر کے ان کی باتیں مان لیتے ہیں. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ وہ لوگ قرآن و سنت سے بھٹک جاتے ہیں. تو یہاں پر دو پرابلم ہوئے, برے علماء کا خواہشات کی وجہ سے لوگوں کو غلط معلومات دینا, اور دو, عوام کا بغیر دلیل کے اندھی تقلید کے طور پر ان کی بات مان لینا. یہاں سے گمراہی شروع ہوتی ہے. سردار سماج میں جن کا ہولڈ اور پاور ہوتا ہے ان کے ڈر کی وجہ سے
उनके डर की वजह से, उनके दबाव की वजह से बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जानने के बावजूद कौन इनसे दुश्मनी मोले, कौन इनसे अपने दुनिया फायदों को खोने की बात करे, कौन इनसे अलग होके अपने आप को अकेला समाज में कर ले, तो खौफ की वजह से बुरे सरदार जो बोलते हैं ऐसा करो, पावर वाले लोग, पब्लिक क्या करती है, उनकी बात मान के चलती है। तो बाजों का जानबूझ के भी बुरे सरदारों की वजह से लोग गलत काम करते हैं, ऐसा लोग गुमराह हो जाते हैं, इस तरह से लोग कुरान सुन्नत से हट जाते हैं। तो पहला सबब है बुरे उलमा और बुरे सरदार जो इंसान की गुमराही का सबब बनते हैं, किताब सुन्नत से रोकते हैं। नंबर दो बाप दादा का तरीका। बाप दादा की वजह से लोग किस तरह से कुरान सुन्नत से दूर होते हैं, बहुत मुश्किल सवाल है ना, मुश्किल सवाल है। हयाल अल फला से तो जवाब, हयाल अल सला, हयाल अल फला है जहन में किसी की कोई बात, यार अभी रिस्टार्ट हो रहे हैं सब लोग, ये इसकी वजह से आवाज नहीं आ रही, बंद कर दो इसको, बंद कर थोड़ा आवाज पड़ा कर। बाप दादा बचपन में जो चीजें लोगों को सिखा देते हैं, बच्चों को, बच्चों के पास तहकीक का कोई मामला होता नहीं है, जो बाप दादा ने बता दिए उसी को सही मान के चलते हैं। बचपन की हद तक ये चीज काबिले बर्दाश्त हो सकती, इसलिए कि बच्चे को कोई पैमाना उसके पास होता नहीं चेक करने का, और उस वक्त वो मुकल्लफ भी होता है नहीं, लेकिन जब वो बड़ा हो जाता है और दुनिया की सारी चीजें चेक करने लगता है, सही गलत के दो खाने बना लेता है अपने लिए, ये सही है ये गलत है, तो उस वक्त में वो बाप दादा से जो आ रहा है दुनिया के मामलात में तो उसको चेक करता है, लेकिन दीन के मामलात में, हालांकि बाप दादा उलमा नहीं थे लेकिन उनकी बात को वैसे ही लेके चलता है, चेक नहीं करता है, तो इस वजह से एक आदमी गुमराह हो जाता है। दुनिया में बराबर चेक करता है, बाप दादा अगर रेडियो के जमाने के थे, ये एकदम कंप्यूटर के जमाने का है, तो उनके जमाने की चीज इस्तेमाल करता है नहीं, उधर तरक्की कर रही भाई दुनिया, तुम भी आगे बढ़ो, बाप दादा को लेके चलता आगे। बाप दादा अगर साइकिल चलाते तो ये भी साइकिल चलाता नहीं, ये क्या करता है, ये यामा चलाता। तो दुनियावी एतबार से उनकी तहकीक पर, उनकी चीजों पर एतमाद नहीं करता है, लेकिन दीनी एतबार से उनको अल्लामा मान के चलता है, जो भी वो करते थे बस बाप दादा ने बोल दिया करना है, ये गुमराही का सबब होता है। नंबर तीन, ख्वाहिशात की इत्तिबा। आपको बोलने आना चाहिए वाकई क्या बात है, प्रॉब्लम किधर है, क्यों ऐसा होता। ख्वाहिशात की इत्तिबा, ख्वाहिशात की इत्तिबा दो एतबार से होती है, एक अक्ल के एतबार से और दूसरे चाहत के एतबार से, लज्जत के एतबार से। यानी कि आदमी, उसकी सोच है, उसको जो समझ में आता वही सही समझता है, उसको जिसमें मजा आता है, जिसको अच्छा लगता है, मुझको ये सही लगता है, आदमी उसी को सही मान के उसी की इत्तिबा करना शुरू कर देता है। या बहुत सारे लोगों को मौज मस्ती अच्छी लगती है, मोहर्रम के रोट और ग्यारहवीं के खाने और कुंडे कनोले और दरगाहों के खिचड़े, मोहर्रम का खिचड़ा, शरबत, शरबत आजम और खीर, खीर पूरी और बकरे गोश्त, तो ये सारी चीजें होती हैं जो बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है थोड़ा एंटरटेनमेंट होना चाहिए, एकदम फिक्का फिक्का दिन अच्छा नहीं लगता, थोड़ा सा रंग बिरंगा हरा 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 दिन होना चाहिए। तो लोग इस वजह से, अगर उनकी समझ में आ भी जाता है कि ये साबित नहीं है, ये बिदात है, तो भी बोलते बहुत अच्छा लगता है, 12 रबीउल अव्वल का जुलूस में कितना अच्छा लगता है, इतनी भीड़ गर्दी एकदम, उसमें नहीं छोड़ेंगे नहीं छोड़ेंगे बोलना, नारे लगाना और अरब बनना, टीपू सुल्तान, सब बहुत अच्छा लगता है। तो लोगों को कैसा है, यानी लज्जतें चाहिए, तो बहुत सारी बिदातें लोग इसलिए नहीं छोड़ते कि उनको
लज्जत छूट जाएगी ये डर होता है, वो नहीं चाहते लज्जत छोड़े, इस वजह से भी लोग ख्वाहिशात की इत्तिबा की वजह से इत्तिबा यानी बिदात से निकल नहीं पाते हैं। नंबर चार, अब आगे हम शुरू करेंगे। नंबर चार, चौथा सबब क्या है? चौथा सबब कसरत की इत्तिबा। इंसान के मिजाज में एक चीज ये भी होती है कि वो किसी भी चीज में अकेला रहने को डरता है, और समाज में ये नहीं चाहता है कि जो लोग कम हैं उनके साथ हो, जो ज्यादा उनके साथ हो तो ज्यादा अच्छा लगता है उसको। आम तौर से इंसान दूसरों को देख के उनके पीछे चलने के आदी होते हैं। एक बकरी जिधर गई पीछे दूसरी बकरियां भी उसके पीछे जाती। एक साहब जो बकरियां चराने वाले, उनकी बहुत सारी बकरियां थी, एक बार उन्होंने बताया हम लोग क्या करते, रूम में जब बकरियां जाती रहती दरवाजे से, अगर आप पहली बकरी के सामने ऐसी लकड़ी रख दिए वो उस पे से कूद के गई, आप लकड़ी हटा दो अगली भी कूद के जाएगी। इन बाद औकात ऐसा होता है कि एक इंसान देखता नहीं क्या है, मेरे पहले वाले ने जैसा करा वो भी वैसा करता, तो सारे लोग आमतौर से जो उसको दिखाई दे रहा समाज में मेजोरिटी जो कर रही है सब लोग ऐसा कर रहे हैं ना, तो फिर वो सही है। तो बहुत सारे लोग यानी सब लोग जैसा कर रहे हैं, आम तौर से ज्यादा लोग अक्सर लोग जैसा कर रहे हैं उसको क्या समझ लेता है, दीन समझ लेता है। यानी प्रॉब्लम बुनियादी तौर पे कहाँ आता है, एक आदमी चेक करने का जरिया किसको बना रहा है, क्या चीज हो तो सही है, क्या चीज हो तो गलत है। यहां गलती होने की वजह से अक्सर लोग गुमराह हो जाते हैं। यानी फुटपट्टी किस चीज को आदमी ने बनाया, तराजू किस चीज को आदमी ने बनाया, अगर तराजू ही गलत हो जाए सारा मामला, सारे नाप सारे वजन गलत हो जाएंगे। तो बहुत सारे लोग जो हैं उनका हक को पहचानने का जरिया क्या होता है, मेजॉरिटी, मेजॉरिटी जो बोल दे वो सही। तो अक्सर लोग अगर बिदात कर रहे हैं तो एक आदमी बोलता है इतने सब लोग फाते देते क्या गलत है क्या, इतने लोग सब जुलूस में आते गलत है क्या, इतने लोग कुंडे करते गलत है, इतने लोग 20 रकात पढ़ते क्या गलत है क्या, इतने लोग नाप के नीचे हाथ बांधते सब गलत है। तो बहुत सारे लोग जो हैं उनकी दलील क्या होती है, मेजॉरिटी। क्या इस्लाम में मेजॉरिटी है, यानी कोई दलील है? कोई दलील नहीं है। मेजॉरिटी से थोड़ा सोचना पड़ता है, इतने सब लोग बोल रहे हैं कहीं सही तो नहीं है, लेकिन वो गलत हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं। देखिए दो बातें हैं, एक तो ये कि बहुत सारे लोग एक बात बोल रहे हैं तो हम बोलेंगे नहीं ज्यादा बोल रहे इसलिए वो गलत रहता, ऐसा है? यानी हम क्या एंटी मेजॉरिटी हैं, यानी सब लोग इधर जा रहे हैं ज्यादा लोग इधर जा रहे हैं, नहीं नहीं ज्यादा लोग जा रहे का मतलब गलत है आपने को इधर जाने का, ऐसा है कुछ नहीं। यानी मेजॉरिटी के बारे में हम क्या बोलते हैं, मेजॉरिटी के बारे में हम बोलते हैं कि मेजॉरिटी से कोई चीज सही साबित नहीं होती, मेजॉरिटी हमेशा सही होगी ऐसा है नहीं, मेजॉरिटी हमेशा गलत होगी ऐसा है ना, हमेशा सही ना हमेशा गलत, सही भी हो सकती है गलत भी हो सकती है, समझ में आ रहा है? मिसाल के तौर पर दो मिसालें हैं, एक मिसाल मेजॉरिटी के सही होने की, एक मिसाल मेजॉरिटी के पास इल्म नहीं होने की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा नमाज पढ़ाई, दो रकत पढ़ाई जोहर की, और आप उठ के गए और एक खंबा था उसके पास जाके बहुत फिक्र में सोचते खड़े हो गए, सारे साहबा परेशान, तो जोहर की क्या दो हो गई कि क्या? एक साहबी खड़े हुए जिनका नाम जुलियादैन था, दुआत वाला, उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल नमाज कम हो गई या आप भूल गए? नमाज पहले चार थी, आप कितनी हो गई? आपने दो पढ़ी तो दो हुई होगी, तो दो हुई है आप भूल गए? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ना नमाज कम हुई है ना मैं भूला हूं, लेकिन आपको शुबा हुआ वाकई ये बोल रहे सही तो नहीं है क्योंकि आप भी भूल गए, आपने बाकी साहबा से पूछा है जो कह रहा सही है, सब हाँ आपने दो ही पढ़ाई, आप वापस आए और आपने क्या किया, बची हुई दो रकत पढ़ाई और सजदे सहव किया। इससे क्या बात मालूम हुई, कई मसाइल उलमा ने इससे जिक्र किए हैं, अभी ये बात निकली तो इसमें एक और भी सुन लीजिए। अगर एक मोतबर तरीन रावी किसी बात को बयान कर रहा है
और दूसरे रावी भी मोतबर हैं लेकिन ज्यादा हैं, अगर चाहे इससे फिका होने के एतबार से कम हैं, तो उनकी मेजॉरिटी की वजह से ऐसा लगता है कि ये रिवायत शाज है। हम शाज का कानून आपको मालूम है नहीं मालूम, बहुत सबको मालूम नहीं हो गए। रिवायत में एक ही बात टकराने वाली अगर मुख्तलिफ अफराद बयान करें तो अगर फिका अपने से औसत के खिलाफ रिवायत बयान करता है तो उसकी रिवायत क्या हो जाती है? शाज। लेकिन कभी ये एक और एक में होता है, कभी एक और मेजॉरिटी में होता है। तो कई हफाज एक बात बयान कर रहे हैं और एक हाफिज है वो भी मोतबर है और एकदम टॉप लेवल का है, लेकिन उसके मुकाबले में और कई लोग हैं, तो ऐसी सूरत में किसकी रिवायत को तरजीह दी जाती है? ज्यादा को। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी याददाश्त के मुकाबले में किसकी याददाश्त को तरजीह दी? इतने सारे लोग बोल रहे हैं तो आपने क्या किया? उनकी बात को तस्लीम किया। तो शाज़ रिवायत की मिसाल में ये बात याद रखिए, बाद में बोलते हैं ना दलील कहां से लाए, तुम लोग कैसा बोलते इसको शाज़ है, कहां से लाए? कुरान सुन्नत में दलीलें हैं उसकी। तो कभी ऐसा होता है कि ज्यादातर लोगों की बात सही होती है लेकिन कभी नहीं भी होती है। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ताउन के सिलसिले में मशवरा किया सहाबा से, इस इलाके में ताउन फैला हुआ है, जाना कि नहीं जाना? तो कई लोगों ने कहा कि जाना, कुछ लोगों ने कहा नहीं जाना, कुछ लोगों ने कहा कुछ और बात की। लेकिन एक सहाबी आए, एक अकेले सहाबी, उनके पास दलील थी और उन्होंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जहां किसी इलाके में ताउन हो तुम अगर वहां हो तो बाहर मत निकलो और बाहर हो तो जाओ मत। हाँ, तुमने फैसला किसके मुताबिक किया? मेजॉरिटी या दलील? मेजॉरिटी या दलील? दलील। समझ में आ रही बात? तो दलील के मुकाबले में मेजॉरिटी चलती है। हाँ, लेकिन शुबा है इधर भी इधर भी, किसकी बात मानने का कंफ्यूजन है, तो फिर किसकी किसको दलील बनाएंगे? समझ में आई बात? फर्क याद रखिए इसको। तो हम क्या मेजॉरिटी के मुखालिफ हैं? नहीं, हम ये नहीं बोलते हैं कि अक्सरियत गलत होती है, कायदा है नहीं। लेकिन अगर अक्सरियत, अब ये बात याद रखिए, अगर अक्सरियत के पास दलील की बजाय सिर्फ गुमान हो और अकलियत के पास, माइनॉरिटी के पास दलील हो, चाहे वो माइनॉरिटी क्या हो, एक हो, तो बात किसकी मानी जाएगी? दलील की मानी जाएगी, बशर्ते कि दलील भी वाजे हो। वरना कोई आदमी पढ़ा हदीस, अब कोई किसी इमाम को 1400 साल में वो हदीस नहीं समझी, किसी मुसलमान को हदीस नहीं समझी, 1400 साल के बाद इसको समझी, अब वो बोल रहा मेजॉरिटी दलील नहीं है, सब एक तरफ, मेरे पास दलील है, तो क्या मानेंगे? मानेंगे कि नहीं मानेंगे? नहीं मानेंगे। क्यों? इसलिए कि हम ये नहीं कहते हैं, हमारा इतकाद नहीं है कि किसी को भी उम्मत में एक बात नहीं समझी और 1400 साल के बाद एक बात समझ में आ रही। ये बात याद रखिए, ये मिक्सअप नहीं करना चाहिए आप लोगों ने इसका। हमारी दावत क्या है? किताब व सुन्नत और सलफ का फहम। तो हम ये बोल रहे हैं कि ऐसा कभी नहीं होगा कि कुरान और सुन्नत की बात किसी को भी नहीं समझ में आई और आज मेरे को अकेले में रात के 13 बजे समझ में आ रही है, ऐसा होगा? नहीं होगा, क्योंकि हम मुतकद्दिमीन के फहम को लेके चलेंगे। वरना कोई भी आदमी कुरान से बोलेगा अरे वो इलैल वसीला कुरान में खुद है, वसीला लो, तो अपने हिसाब से कुछ भी मतलब लेगा, सही होगा? या कोई आदमी कुरान में पढ़े के वसजुदु वरकाऊ, अरे वो इसमें आगे पीछे भी आ रहा, पहले क्या आया? सजदा, और दूसरे नंबर पे क्या आया? रुकू। तो चलता ना कुरान में उल्टा भी, पहले सजदा करे तो भी चलता, ऐसा ले सकता? नहीं ले सकता। तो ये बात याद रखें कि कुरान, अभी इसको मैं शॉर्ट आउट कर रहा हूं, इसको आप तरतीब से हम समझते हैं। नंबर एक, मेजॉरिटी के हम खिलाफ हैं, मेजॉरिटी दलील है हक होने की? नहीं। अब मेजॉरिटी के मुकाबले में दलील हो तो क्या मेजॉरिटी सही होती है? नहीं। और दोनों के पास, मेजॉरिटी माइनॉरिटी, दोनों के पास दलील नहीं है, गुमान है, तो ज्यादा पावर किसके पास है? मेजॉरिटी के पास है। समझ में आए? लेकिन दलील के मुकाबले में उनकी कोई दलील नहीं, वो खुद दलील नहीं है। और अब इसको कायदा कोई बना ले, सब एक तरफ मैं एक तरफ, क्या है सही होगा? नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि हमको सलफ का फहम भी देखना
जरूरी है। ऐसा नहीं कि कोई भी आदमी आज कुछ भी मतलब कुरान और हदीस से निकाल ले और एक अपना नया कुछ बना ले। तो ये सब बातें अलग अलग हैं। अब देखिए कुरान करीम की आयत में अल्लाह ने क्या फरमाया। अल्लाह ताला फरमाता है قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ। یہ سورہ المائدہ کی آیت نمبر 100 ہے۔ قُلْ اے نبی آپ کہیے لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ خبیث گھٹیا، خبیث گھٹیا کے لیے بھی آتا ہے اور ناپاک کے لیے بھی آتا ہے، ضروری نہیں ہمیشہ ناپاک کے لیے ہے۔ خبیث حلال کے لیے بھی آتا ہے اور حرام کے لیے بھی آتا ہے، تو کئی معنی میں آتا ہے۔ خبیث گھٹیا کے لیے بھی آتا ہے اور ناپاک کے لیے بھی آتا ہے اور حرام کے لیے بھی آتا ہے۔ قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ، اے نبی آپ کہیے برابر نہیں ہو سکتے ہیں خبیث اور طیب، گھٹیا اور عمدہ، حرام اور حلال، طیب، ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ تعالیٰ طیب ہے، اللہ کے ناموں میں سے ایک نام کیا ہے الطیب، اور اللہ تعالیٰ طیب ہی کو قبول کرتا ہے، اعمال میں سے وہ عمل قبول کرتا ہے جو اخلاص والا ہو، اتباع والا ہو، مالوں میں سے وہ مال قبول کرتا ہے جو فی نفس ہی حلال ہو اور حلال طریقے سے کمایا گیا ہو، فی نفس ہی حلال ہو اور حلال طریقے سے کمایا گیا ہو۔ تو قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ، اے نبی آپ کہیے کہ خبیث اور طیب، حرام اور حلال، گھٹیا اور عمدہ برابر نہیں ہو سکتے ہیں۔ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ، چاہے آپ کو خبیث کی زیادتی تعجب میں ڈال دے، اور اتنا یہ کیسا کہ لوگ کیا بولتے ہیں اتنا سب، یعنی غلط کیسا ہو سکتا ہے، زیادہ ہوا تو صحیح ہو جاتا ہے، ایسا ہے؟ آپ بتائیے نجاست اگر مقدار میں زیادہ ہو تو کیا پاک ہو جائے گی؟ نجاست زیادہ ہونے سے پاک ہو جاتی؟ ایک پیسہ کوئی آدمی کہے ایک روپیہ حرام کا حرام ہوتا ہے، اور کوئی آدمی کیا کرنا چاہیے اسے، اور نہیں لینا چاہیے، حرام کا ہے نا ایک روپیہ، اور بولے 100 کروڑ روپے، پھر سوچنا پڑے گا ذرا، یعنی حرام ہونے میں فرق پڑے گا، اس کے زیادہ ہو تو بھی وہ حرام کا حرام ہی رہے گا، جو چیز خراب ہے وہ خراب ہی ہے۔ کوئی آدمی کہے ایک جاہل ہے اور ایک عالم ہے، دونوں میں کون صحیح ہے، کون اچھے ہیں، یا ایک دیندار ہے اور ایک فاجر ہے، فاسق ہے، دونوں میں کون اچھے ہیں؟ بولے دیندار اچھا، اور بولے 1 کروڑ فاسق فاجر جاہل ہیں اور 1 دیندار عالم ہے، دونوں میں کون اچھے؟ بولے 1 کروڑ کے اوپر کیسے اس کو فوقیت دینے کا، ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں، اچھا اچھا ہی رہے گا چاہے کم ہو، گھٹیا گھٹیا ہی رہے گا چاہے زیادہ ہو جائے، یہ فرق یاد رکھے۔ اسلام میں گنتی نہیں ہے۔ اب بتائیے قیامت کے دن کیا ہوگا، نیکیاں گنی جائیں گی یا تولی جائیں گی؟ وہاں پہ وزن اصل ہے، گنتی نہیں ہے۔ بعض اوقات گنتی زیادہ ہوتی ہے لیکن اس کا وزن کیا ہوتا ہے، کچھ بھی وزن نہیں ہے۔ 1 کلو کا ایک باٹ اور تھرماکول دوسری طرف، اتنا بڑا اور اتنا چھوٹا ہے، اور تھرماکول کتنا بڑا ہے۔ تو یہاں پر یعنی گنتی یا بڑا چھوٹا نہیں ہوتا، اصل کیا ہے؟ وزن۔ تو ہم یہ کہتے ہیں، بعض لوگ کیسے بولتے ہیں، اب اس کو سمجھ لیجیے، اس میں جو آ رہا سب لیتے جائیے، اس کو اتنی ساری ضعیف حدیث ہیں، کتنی ہمارے پاس زیادہ حدیث ہیں، بولے 1 صحیح ہے بس، ہمارے پاس 10 ضعیف ہیں، نہیں چلتا ہو، بولے 10 اور یہ ایک لیکن نیک، اور یہ بازو کو ذرا اٹھا کے، یہ سب جھوٹی حدیث ہے، اٹھا کے پھینک اس کو، جھوٹی حدیث نہیں چلتی ہے، سخت ضعیف حدیثیں نہیں چلتی ہیں۔ تو جو قابل استدلال چیز ہے، ایک کوئی آدمی بولے کہ بولے ایک ہی حدیث بس ہو گئی، ہمارے پاس 10 ہیں، ہمارے 10 ضعیف ہیں، معتبر نہیں ہیں، اور ان میں آپس میں مطابعت یا شواہد کے طور پر یہ بھی استعمال نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ ضعف کیا ہے، ضعف شدید ہے، سخت ضعیف ہے، بہت ضعیف ہے،
सपोर्ट भी नहीं होता इनका। लेकिन हमारे नबी की एक बात बस होगी हमको। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने बार हुक्म देंगे तेरे को, तू मानेगा तू, ऐसा पूछना चाहिए। 10 बार बोलना पड़ेगा, कर कर ये कर ऐसा कर, तो करेगा। कितने बार? एक बार बोलेंगे तो मानना पड़ेगा ना, तो एक दलील बस हो जाती है हमको। हमको नबी का दूसरे फरमान की जरूरत, इंतजार की जरूरत नहीं है। तो इसलिए इस बात को भी याद रखें। बाद वक्त थोड़ा सा यानी आदमी कंफ्यूजन में आ जाता तो यार इतनी हदीसें, लेकिन इतनी कैसी हैं? इसलिए कयामत के दिन का याद रखें, वजन या गिनती। तो जो मोतबर दलील होती है उसका वजन देखना चाहिए कितना पावरफुल है, और जो जईफ है वो गिनती में कितनी भी हो जाए कुछ काम की नहीं होती है। तो असल जो है वजन है, असल पावर है उसका। अल्लाह ताला फरमाता है कुल ला यस्तवील खबीथ व तय्यिब। ऐ नबी आप कहिए कि खबीस और तय्यिब दोनों बराबर नहीं हो सकते हैं। वलौ अअजबक कसरतुल खबीथ, चाहे आपको खबासत की, खबीस की कसरत ज्यादती ताज्जुब में डाले या भली मालूम हो। अअजबा दोनों माना में आता है, अअजबक हुस्नुहुन ताज्जुब में डाले या अच्छा लगे। फत्तकुल्लाह या उलिल अलबाब, अल्लाह से डरो ए अकल वालो। अल्लाह ताला क्या कह रहा है, मालूम हुआ कि वाकई अकल क्या है। सोचिए इसको, वाकई अकल वाला कौन है जो अल्लाह से डरने वाला हो। वरना आदमी अकलमंद है लेकिन अल्लाह से डरता नहीं, गोया कि अकल नहीं है उसको। फत्तकुल्लाह या उलिल अलबाब, ए अकल वालो अल्लाह से डरो। लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो। तो सिर्फ अकल वाला कामयाब होगा नहीं। इसलिए बाद वक्त कह जाता और इतना बड़ा शान आदमी है उसको नहीं समझता क्या है? नहीं, उसको समझता होगा लेकिन उसके साथ क्या चाहिए, उसके पास तकवा चाहिए। इतने बड़े पढ़े लिखे मदरसे के फारिग है, उनकी बात उनको नहीं समझता क्या? समझता भी होगा, तकवा है क्या नहीं मालूम नहीं हमको, डर रहे कि नहीं अल्लाह से। समझ में आ रही बात? यानी वाकई इल्म होना ये फलाह के लिए काफी है नहीं, उस इल्म के साथ एक और चीज होना चाहिए, वो क्या है? तकवा है। अल्लाह का डर होगा तो इल्म के ताबे होगा, नहीं तो उसी इल्म से लोगों को गुमराह भी कर सकता है आदमी। तो मालूम हुआ कि इल्म के साथ वाकई तकवा जब जमा हो जाता है तो उस आदमी को अकलमंद कहा जा सकता है, वरना वह अकल वाला नहीं है, अकल वाला नहीं हो। तो बहरहाल एक बात इससे मालूम हुई कि खबीस की ज्यादती तय्यिब के बराबर हो सकती है नहीं। तो कई गलत मिलके एक सही के बराबर हो सकते, इतने सारे गलत है ना, ये सही के बराबर नहीं हो सकते क्या? हो सकते नहीं। एक पलड़े में एक सही और दूसरे पलड़े में 1,00,000 गलत, तो दोनों में भारी कौन हो जाएगा? एक सही। आप दूसरी मिसाल आप लीजिए कि 1,00,000 पागल हैं और 1 डॉक्टर है, सब बोल रहे फ्यूज में हाथ डालने का आपने, और डॉक्टर बोल रहा नहीं शॉक लगेगा, सब मिलके तैयार है एकदम, हंगामा कर रहे पूरे अस्पताल में, आपने को फ्यूज में हाथ डालने का है, और डॉक्टर बोल रहा मत करो ऐसा, बाहर से आपको भेजे अंदर देखो क्या हो रहा है, आप क्या करेंगे? इतने सब लोग बोल रहे कुछ नहीं होता, इतने सब लोग बोल रहे कुछ नहीं होता, एक आदमी डॉक्टर बोल रहा नुकसान होगा, एक की मानने का कि सबकी मानने का, किसकी मानेंगे? और अगर नहीं मानेंगे तो वाकई ये बाहर की बजाय अंदर रहने के ज्यादा हकदार है, ये भी उनके 1,01,000 हो गए अभी। तो ये बात याद रखें कि ज्यादा लोगों के एक बात बोलने से वो बात सही हो जाती नहीं हो जाती, वैसे ही हो जाएगा जैसे 50 लोग मिसाल के तौर पर फैसला हो रहा ही नहीं। अब ऐसा यानी जमहूरियत में ऐसा होता है, इस्लाम में ऐसा नहीं है। मिसाल के तौर पर 50 लोग बोल रहे हैं कि ये सही है, 50 लोग बोल रहे हैं ये गलत है, अब फैसला हो रहा नहीं। अब एक आदमी आया पागल की तरह से, तो मिलाया उठा के उसको, जाहिल को पकड़ के, वो आया क्या सही है गलत है या सही है कि गलत है? बोले सही है। तो बोले सही नहीं, ठहरो ठहरो गलत है। तो अब क्या इसके बोलने पे चेंज हो जाएगा, सही का गलत हो सकता है?
नहीं हो सकता। यानी एक वोट चेंज करेगा सही और गलत को, तो मेजोरिटी माइनॉरिटी इससे कोई दलील साबित होती है, कोई बात साबित होती नहीं होती है। इसीलिए सुफियान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, उसलुकू सबील अल्हक वला तस्तौहिशू मिन किल्लती अहलीही। बहुत उम्दा बात उन्होंने कही है। उन्होंने क्या कहा, इसमें अरबी भी देख लेंगे हम, उसलुकू सबील अल्हक वला तस्तौहिशू मिन किल्लती अहलीही। उसलुकू सलाका से है, सलाका का मतलब रास्ता चलना, उसी पर से लफ्ज बनाया हुआ है मसलक, जहां जो आलिम गया, कहां गए साहब, ये आलिम साहब इधर गए, ये आलिम साहब इधर गए, इनकी राय ये है, इनकी राय ये है, इनका फतवा ये, इनका फतवा ये। तो उलमा के फतावा जो होते हैं और उनकी जो राय होती है तहकी के एतबार से इश्तिहादी मसायल में, उसको क्या बोलते हैं, मसलक। वो किससे बना हुआ लफ्ज, सलाका से, सलाका मतलब होता है चलना, जाना, कहीं जाना। उस लुकू रास्ता चलो, कौन सा रास्ता, सबील, सबील यानी रास्ता, सबील अल हक, कौन सा रास्ता चलो, हक का रास्ता चलो। वला तस्तौहिशू और घबराओ मत, तस्तौहिशू वहशत से है, वाहशा वहशत घबराहट, वैशी चाले कर रहे हैं, वैशी वहशा घबराहट होना, जंगली जैसा कुछ या डर जाना, इस माना से होता है। तो वला तस्तौहिशु घबराओ मत, वहशत में मुब्तिला मत हो, डरो मत, मिन किल्लती अहलीही, अहलीही अहलुल हक, यानी हक के रास्ते पर चलो और इस रास्ते पर चलने वालों की कमी से घबराओ मत। अरे इतने सर थोड़े से लोग हैं, इतने थोड़े लोग के पीछे जाने का, इतने थोड़े लोग के साथ चलने का, ये ट्रक भर भर के जा रहे हैं ना गलत रास्ते पे ये लोग, तो इतने ज्यादा लोग या इतने थोड़े लोग। तो उन्होंने क्या कहा कि हक का रास्ता चलो, यानी ये देखो ये रास्ता हक का है कि नहीं है। अब अगर उस पर कम लोग चल रहे हैं, और आम तौर से ऐसा होता है कि उस पर बहुत कम लोग चलते हैं, तो उसके ऊपर चलने वालों की कमी से घबराओ मत, क्या है इतने थोड़े लोग, देखो कितनी मजा कर रहे हो लोग, एक चार पांच सीधे साधे लोग चुपचाप चल रहे रास्ते के ऊपर, ना मौज ना मस्ती ना हरा ना भरा ना कानूनी ना कुछ रोट ना कुछ शरबत, फिक्का फिक्का चल रहे लोग भुक्के भुक्के। तो इस पर चलने वालों की किल्लत से घबराओ मत। तो सलफ यही कहते थे कि हक के रास्ते पर चलने वाले अगर कम हो तो भी उसी रास्ते पर चलना चाहिए। ये क्या है, चौथी बात है। तो बहुत सारे लोग ये देखते हैं कि अरे बहुत थोड़े लोग इस रास्ते पर चल रहे हैं, तो क्या करते हैं, बड़े ट्रक में बैठते हैं, छोटी गाड़ी में नहीं बैठते हैं। अब बड़ा ट्रक अगर ब्रेक फेल और गड्ढे में गिरने वाला है और उसका ड्राइवर जो है आग बंद करके चलाने का आदी है, तो आप कैसा होगा, नुकसान होने वाला है। ये हो सकता है लेट पहुंचे लेकिन सही पहुंचे। एक आदमी को अगर चॉइस दिया जाए कि लेट पहुंचने का क्या सही पहुंचने का, पूरा पहुंचने का, तो क्या चॉइस लेगा वो, पूरा पहुंचने का, भाई दो हाथ दो पांव एक सर, पूरा पहुंचना है, आधा हो कि नहीं पहुंचना है, और कहां पहुंचना है, घर पहुंचना है बराबर, दवाखाने नहीं पहुंचना है। तो सही मंजिल पे पहुंचना असल है, चाहे रास्ते में मशक्कत क्यों ना हो। रास्ते में मौज मस्ती है लेकिन मंजिल पे नहीं पहुंच रहा, कहीं और पहुंच रहा, तो क्या है फिर, वो सफर उसका गलत हो गया। नंबर पांच, यानी ये चौथा सबब हुआ कि मेजॉरिटी की वजह से लोग क्या करते हैं, अरे इतने सब लोग बोल रहे हैं सही नहीं है, तो उसका मतलब सही नहीं है, इतने सब लोग बोल रहे हैं सही है का मतलब सही है। तो बहुत सारे लोग मेजॉरिटी को दलील बनाते हैं लेकिन सही बात है ये नहीं है। नंबर पांच, वो क्या और एक सबब है जिसकी वजह से लोग किताब व सुन्नत पर नहीं आते हैं या किताब व सुन्नत के खिलाफ बिदात में मुब्तिला होते हैं, क्या हो जाए, नंबर पांच, अक्ल और कियास आ रही। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जो उनकी अकल में आता है
उसी को सही मानते हैं, जो उनकी अकल में नहीं आता है उसको सही मानते नहीं। तो जज साहब कौन है? अकल मुबारक। उनकी अकल में नहीं आया तो नहीं, उनकी अकल में आया तो सही है, या वो अपनी अकल से कुछ भी निकालते हैं और उसी को सही समझ लेते हैं। इसीलिए आप देखेंगे कि अक्सर शिर्कियात और बिदात के पीछे इंसान का कुरान और सुन्नत से आजाद होकर अकल इस्तेमाल करना होता है। यानी आप देखिए जितनी भी बिदात हैं, इसमें गलत क्या है? किता चलक का कुरान पढ़ रहे सब लोग, बुंदी खा रहे, उसके बाद में सब मिलके इत्तेफाक से इत्तेहाद उम्मत, कितना अच्छा लगता है। मरने वाले के लिए फातिहा दे रहे हैं, कितना अच्छा लगता है कि याद कर रहे हैं अपने लोगों को। बर्थडे मनाना कितना अच्छा लगता है, हर साल बच्चे का मोमबत्ती फूंकता तो कितना अच्छा लगता, केक खाते कितना अच्छा लगता, बच्चे सब मिलके मनाते बर्थडे कितना अच्छा लगता है, दरगाह पे जाते वहां पे अपने बना के लकड़ी पे बनाते खाना कितना टेस्टी बनता हो खाना, कुकर वाला खाना कैसा लगता, लेकिन वो हंडी पे जो बनता दरगाह का खाना कितना अच्छा लगता हो। तो लोग जो हैं उनके पास अकली बातें होती हैं कि अच्छा है, वो अच्छा अच्छा अपनी तरफ से अच्छा करार देते हैं, और बुरा जो उनकी अकल बुरा कहती है उसको बुरा करार देते हैं। बोले यहां हाथ पाना कितना अच्छा लगता, ढीला छोड़ दो ज्यादा ये नहीं, यहां वो तो हर वक्त पकड़ के ठहरना पड़ता है, यहां कितना अच्छा लगता है, ये रखले दिन क्या है बार बार हाथ उठाने का, ये एक बार उठाए बस खत्म छोड़ दिए, कितना अच्छा लगता, सुकून लगता है। आदमी अपनी अकल से तय करता है, अपनी अकल जो उसको लगता है सही वो सही, जो उसको लगता गलत वो गलत सही। तो अपनी अकल से आदमी बहुत सारी चीजें अपनी अकल से तय करता है और उसको हक मान लेता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा सबब होता है कि एक आदमी किताब सुन्नत की तरफ नहीं आता है। मिसाल के तौर पर बाज़ औक़ात इमामों के बारे में हम जब कहते हैं भाई ये दलील है, इमाम सर आंखों पे, उनका एहतराम अपनी जगह, उनका मकाम अपनी जगह, लेकिन ये दलील है, हम दलील के पीछे चलेंगे, अरे उनके पास भी तो कुछ होगा ना, तो ये क्या हुआ, दलील के मुकाबले में गुमान, दलील के मुकाबले में गुमान, दलील के मुकाबले में गुमान है बस, अच्छा गुमान है, हुस्न ज़न है, हुस्न ज़न दलील नहीं बन सकता, हुस्न ज़न दलील बन सकता है, अच्छा गुमान दलील के मुकाबले में नहीं आ सकता है। तो बहुत सारे लोग जो हैं दीन में अपनी तरफ से जो बिदात निकालते हैं उसकी बहुत बड़ी वजह क्या होती है, वह अपनी अकल को भी एक नबी का मकाम देते हैं, वो समझते हैं कि अकल से कुछ भी निकाल सकते हैं, और इसीलिए बहुत सारी बिदातें आ जाती हैं लोगों के अंदर आ जाती हैं। सब लोग मिलकर आज से ऐसा करेंगे, इसलिए देखिए हर साल 12 रबीउल अव्वल का जो जुलूस होता है उसमें मॉडिफिकेशन कुछ ना कुछ होता है, लोग अपने हिसाब से उसको करते हैं, दरगाहों पे अपने हिसाब से लोग नया नया कुछ ना कुछ करते हैं, क्यों? इसलिए कि उनको लगता है कि अपने हिसाब से कुछ किया जा सकता है दीन के अंदर, नई नई बिदतें निकालते हैं। कोई लोग अंगूठे कैसे मिलाने का मुसाफे में, बोले आज से अपना ऐसा मुसाफा, कैसा? हाथ मिलाने का और अंगूठे को अंगूठा लगाने का, तो कहां से लाए? ये अपना स्टाइल, इनका अपना एक स्टाइल है, तो दीन में अपनी तरफ से कुछ भी निकालते हैं। बहुत सारे लोग मुसाफा करेंगे या गले मिलेंगे और यूं मालूम नहीं क्या क्या करेंगे, कुछ लोग कुरान लेके चूमेंगे, अब चूमने वाले भी क्या है उसके कई वर्जन है उसके, कोई आंखों को लगा के चूमेगा, कोई चूम के आंखों को लगाएगा, कोई पेशानी चूमेगा आंखों को लगाएगा, अलग अलग तरीके, कोई सीने को भी लगाएगा एकदम उतर जाए दिल में आ जाए। देखिए बिदात में कोई कायदा नहीं है, तो जिसमें फायदा है वही कायदा है, जैसा दिल को लग रहा है ऐसा, कोई दरगाह पे झुक के जा रहा, कोई पलट के पीठ नहीं दिखा रहा, अपने हिसाब से लोग निकालते, बोले अदब है ना उनका, और बाप चिल्ला रहा है बेटा जरा इधर आ, बाप को पीठ दिखा के जो गया तो शाम को ऐसी था, वहां अदब नहीं, वहां कोई अदब नहीं। तो लोग अपनी अकल से रस्म रिवाज घड़ते हैं, अगर वो ये छोड़ दें और सुन्नत की तरफ रुजू करें काफी है उनके लिए, लेकिन वो क्या समझते हैं अपने हिसाब से भी कुछ निकाल सकते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा सबब होता है किताब सुन्नत से दूर जाने का। एक और एक इसमें बात दूसरा पहलू भी है कि लोग
सुन्नत का इनकार अकल की वजह से करते हैं। ये दूसरा पहलू है। एक तो ये कि एक आदमी निकाले कुछ अपने हिसाब से दीन में, एक ये कि ऑलरेडी दीन में है, लेकिन ऐसा कैसा हो सकता है? तो ये हदीस क्या है? नहीं मानने का। आज एक नया ये फितना है इस दौर का, पढ़े लिखे मुहद्दिसीन जिनको हदीस की सनद तो क्या मतन भी मालूम नहीं, लेकिन क्या है उनका मिजाज, ये हदीस अपने को समझ में नहीं आ रही है, ऐसा हो सकता क्या? नहीं हो सकता, खलास हदीस को छोड़ दो। तो अकल की वजह से आदमी सुन्नत से क्या हो जाता है? महरूम हो जाता है, इनकार उसका करने वाला बन जाता है। तो अकल भी एक बहुत बड़ा फितना इंसान के लिए होती है। सवाल यहां पर यह है कि क्या इस्लाम अकल का दुश्मन है? बोलते हैं लोग अकल के दुश्मन, तो क्या इस्लाम अकल का दुश्मन है? नहीं है, नहीं है। ये आप कैसे साबित कर सकते हैं इस्लाम अकल का दुश्मन नहीं है? और फिक्र करने के लिए अकल नहीं चाहिए, अकल चाहिए। दलील बोली इसके लिए थोड़ा गौर करना पड़ेगा। अल्लाह ने कुरान करीम में फरमाया अफला ताकिलून, तुम अकल से काम क्यों नहीं लेते? तो यानी अल्लाह ने इसका हुक्म दिया कि नहीं दिया? तो जिस चीज का हुक्म दिया उसके मुकल्लफ है या नहीं? अकल का इस्तेमाल करने के हम क्या हैं? सवाल ये, सवाल का जवाब दीजिए, क्या हम अकल का इस्तेमाल करने के मुकल्लफ हैं? क्या हमारे लिए लाजिम है कि हम अकल का इस्तेमाल करें? लाजिम है? नहीं ना, कुछ तो बोल रहे नहीं। फिर क्या इस्तेमाल करेंगे अगर अकल इस्तेमाल नहीं करेंगे? तो अकल इस्तेमाल करना पड़ेगा। अल्लाह ने कुरान करीम में क्या फरमाया? लहुम कुलूबुन ला यफकहून बिहा, उनके दिल हैं लेकिन वो उन दिलों से सोचते नहीं है। तो इनको अल्लाह ने अच्छे लोग कहा कि बुरे लोग कहा? तो जो लोग नहीं सोचते वो अच्छे हैं ना? अब सोचता नहीं, बोले सीधा कूद जाता मैं, उसके बाद देखता क्या है क्या नहीं, पानी है कि नहीं कुएं में। तो आदमी नहीं सोचे वो सही है? सोचना चाहिए आदमी, सोचना चाहिए। तो कुरान में अल्लाह ने फरमाया अफला ताकिलून, तुम अकल से काम क्यों नहीं? ये जहन्नम में जो लोग जाएंगे वो क्या कहेंगे? वकालू लौ, इल्म के बाब में हमने देखा था, याद होगा आपको जहालत की, इसमें आप घर पे जाके देखिए इसी में, लौ कुन्ना नस्मा औ नअकिल मा कुन्ना फी असहाब सईर, अगर हम सुनते या अकल से काम लेते गौर करते तो हम जहन्नमी नहीं होते। तो मालूम अकल से काम लेना जरूरी है। तो फिर क्या प्रॉब्लम है? अकल को दीन बना नहीं सकते हम लोग, समझ में आए? अब एक बात मालूम है, अकल इस्तेमाल करना है लेकिन अकल को क्या करना है? अकल की इस्लाम में हैसियत क्या है? ये मुस्तकिल दर्ज हो सकता है। अकल की इस्लाम में हैसियत क्या है? सवाल है, मैं पूछ रहा हूं आप लोगों से, अकल की इस्लाम में क्या हैसियत है? कोई हैसियत है या नहीं है? पहले तो बताइए अकल की इस्लाम में हैसियत है या नहीं है? है। क्या है? इल्म हासिल करने का जरिया है। गौर फिक्र करने का जरिया है। दीन के, देखिए याद रखिए इसको, अकल दीन के समझने का जरिया है, लेकिन क्या दीन की जो बातें साबित हैं उनके ऊपर फैसला अकल कर सकती है मानना या नहीं मानना? तो अकल पैमाना है। कोई आदमी कहे मेरी अकल में बात आ रही है, अब कुरान हदीस देखने की जरूरत नहीं है, तो क्या ये सही है? क्यों? अकल में आ रही ना उसको, तो पैमाना नहीं? कौन बोला आपको? बहुत सतारे बनी है आज, आपको कौन बोला अकल पैमाना नहीं है? बताइए, ठीक है, लेकिन अकल पैमाना है कि नहीं है?
है ना, यानी अकल की तराजू में कोई चीज तुल के सही साबित हो जाए वो दीन बन सकती है? नहीं नहीं बोल कौन आपको मिलने वाली है ऐसी अकल वाली, इसलिए कि अक्सर जिसकी आधी अकल होती है उसको डबल दिखाई देती है, हम दूसरे सब पागल दिखते हैं, बोले हदीस हमको नहीं समझ में आती है, कुरान के खिलाफ है, हम नहीं मानते इसको। ऐसे लोग मिलने वाले आपको अभी हर गली में मिलेंगे, क्योंकि पढ़ रहे बहुत आजकल लोग, एजुकेशन बढ़ रहा और इल्म घट रहा। हाँ ये ना आएगा आगे। अकल देखिए, अकल अगर हुज्जत है, अब सवाल पहले इसको हम अकल को अकल ही के जरिए से देखते हैं, मान लिया अकल हुज्जत है, इसको तनज्जुल बोलते हैं, यानी वलो बिल फर्ज, अगर तुम बोल रहे चलो मान के चलते हैं, तो सवाल का जवाब ये दो आप, उसको बोलना चाहिए कि क्या सब लोगों की अकल बराबर होती है, किसी की कम किसी की, लेकिन अकल सबको होती है कि नहीं होती है? होती है। तो क्या सब बराबर होती है? तो फिर हुज्जत किसकी अकल होगी, आपकी या मेरी? यहां क्या हो गया, वो ब्लॉक हो गया। क्यों? अगर वो कहता कि अपने दोनों की, तो कह मैं आपकी बात नहीं मानता हूं, तो अब मेरी बात मानेंगे आप या आपकी बात मैं मानूं? दोनों में इख्तलाफ हो गया, दो आदमियों में इख्तलाफ हो गया, दोनों को अकल है, अकल हुज्जत है, किसकी? हां बोलने वाले की कि नहीं बोलने वाले की? डॉक्टर की के पेशेंट की? समझ में आया? तो अकल हुज्जत नहीं हो सकती। क्यों? इसलिए कि लोगों का अकल से समझना अलग अलग हो सकता है। बेटा बोले अबू ये लो, पूरे पैसे खर्च करके भी चलेगा तो लो, ये झाड़ू बहुत पसंद है मुझको, और अबू बोले नहीं बेटा आपने काम की नहीं है ये, नहीं लो, किसकी अकल सही है? अकल उसको भी है भाई, वो है उसको भी अकल है, तो किसकी अकल हुज्जत किस पे होगी? तो एक की अकल दूसरे पे हुज्जत होगी, कैसा होगी? सही और गलत में इंसानों में इख्तलाफ होता है, फैसला कौन करेगा? दो वकील हैं, दोनों बोल रहे हैं साहब इसने खून करा, बोला नहीं साहब इसने खून नहीं करा जज साहब, दोनों अकल वाले हैं, किसकी बात मानेंगे आप? अकल वाले की? कौन सी अकल वाले की मानेंगे? बी बोल रही है ऐसा, शोर बोल रहा नहीं ऐसा नहीं, उसको क्या अकल नहीं बिचारी को? तो किसकी बात? तो मालूम यह हुआ कि अकल हुज्जत नहीं हो सकती है, इस वजह से कि अकल अलग अलग लोगों की अलग अलग होती है, कोई स्टैंडर्ड अकल किधर है? अकल में स्टैंडर्ड कहां है कि हां ये अकल परमानेंट परफेक्ट अकल है? किसकी? कौन तय करेगा? उसके लिए भी क्या चाहिए? समझे? तो हम तय नहीं कर सकते, इसलिए अल्लाह ने इतना मुश्किल काम अपने को दिया ही नहीं, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। अल्लाह ताला अगर बोलता कि परफेक्ट अकल वाले से पूछो तो क्या करते आप, बस सोचिए इतना मुश्किल हो जाता। नंबर दो, बिल फर्ज अगर मान लेते हैं, बिल फर्ज का मतलब है नहीं थोड़ी देर के लिए तुम बोल रहे करके मान रहा हूं, बिल फर्ज मान लिया जाए अकल हुज्जत है, तो भी कामिल तरीन अकल उसकी है जिसको अल्लाह ने इंसानों के लिए तरबियत के लिए टीचर बनाया। कौन है वो? बस उनकी मान के चलने का, फिर भी किधर आते? सुन्नत की तरफ। समझा? तो कामिल अकल किसकी है? टीचर की अकल कामिल, क्या जिसको कुछ मालूम नहीं था उसकी अकल कामिल। लकद मन अल्लाह अला المؤمنین اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين। तो जो दलाल मुबीन में थे वो हुज्जत हैं, या जो उनको से निकालने के लिए आया वो हुज्जत है। तो मालूम हुआ कि अगर अकल को हुज्जत मान भी लेते हैं तो किसकी अकल लेनी पड़ेगी? वो अनज़ल अल्लाह अलैकल किताब वल हिकमा, ए नबी अल्लाह ने आप पर किताब और हिकमत नाजिल की। तो अल्लाह ने नबी को क्या क्या दिया? एक किताब और दूसरे हिकमत, यानी बारीक सूझबूझ। अच्छा ये बताइए, अकल बड़ी के हिकमत बड़ी? आप बोल रहे तो सवाल सुने ऐसा लग रहा अकल बड़ी के भैंस बड़ी लोग बोलते हैं ना, अकल बड़ी के हिकमत बड़ी, क्या बड़ी? अकल ही से। तो दोनों में ज्यादा अफजल क्या है?
अकल है ना, आज कुछ समझ में नहीं आ रहा, अकल ही काम नहीं कर रही आज। अभी तो आपने कुछ शुरू नहीं किए हुए ज्यादा, ये पहला फेस है अपना जो जा रहा है, इसके बाद जो अगले दर्स में अगले इसमें सवाल आएंगे थोड़े मुश्किल रहेंगे। ये क्या है, ब्रेन वॉश हो रहा, अकल पूरी वॉश हो रही इसमें। ये बताइए अकल अफजल है या हिकमत अफजल है? हिकमत। अब सवाल ये पूछ रहा हूं मैं, अब जवाब इसका सवाल में है, हर एक के पास अकल होती है या हर एक के पास हिकमत होती है? है कि नहीं? तो अकल तो सबको है, अल्लाह ने दी है, लेकिन अकल का जब कमाल होता है और वाकई अकल सही चलना शुरू करती है तो उसको क्या कहते हैं? हिकमत कहते हैं। जैसे बच्चे को पांव होते ना, लेकिन जब वाकई वो चलने लगता है तो हर पांव वाला चलता क्या? तो इसे लोग क्या होते, ये अकल की पैदल, यानी पांव है उसको लेकिन अभी भी क्या कर रहा हो, रेंग रहा है, बच्चा छोटा जो है रेंग रहा है, लेकिन बाद में पांव इस्तेमाल वाकई वो इस्तेमाल करना शुरू करता है, चलने लगता है वो, लेकिन क्या पैदा होता ही चलता है? तो पांव तो उसको है लेकिन चलता है वो, जब सही चलना शुरू करता है तो वाकई वो अब चल रहा है। तो अकल अल्लाह ने हर एक को दी है, लेकिन उस अकल का सही इस्तेमाल का नाम हिकमत है, गहरी समझ, डीप अंडरस्टैंडिंग, डीप अंडरस्टैंडिंग जिसको बोलते हैं, सही समझ। इसीलिए हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाया, अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा करता है उसको अकल देता है, अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा करता है उसको दीन की गहरी समझ देता है। मन युरिदिल्लाहु बि खैरन युफक्किहु फिद्दीन, अल्लाह ने क्या फरमाया, युतिल हिकमता मन यशा व मन युतिल हिकमता फकद उतिया खैरन कथीरा, अल्लाह जिसको चाहता है हिकमत देता है, मालूम है सबको हिकमत मिलती नहीं, और जिसको हिकमत दी गई उसको बहुत ज्यादा खैर दी गई। मालूम है हिकमत कुछ ऐसी चीज है जो अकल से आगे का मर्तबा है, समझा? तो अकल तो रहती लोगों के पास, लेकिन हिकमत सबके पास होती है, समझ में आए? अल्लाह ताला हमको समझता फरमाए। तो यहां पर दो मिसालें मैं फौरी तौर पर, अभी ये इतना समझाने के बाद अब मुश्किल नहीं रहेगा समझना। उमर रदी अल्लाह तआला से रिवायत है, कहा कि उनका अमल रावी जिक्र करते हैं, अन्नहु जाअ इलल हजरिल अस्वद फकब्बलहु, उमर इब्न खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु हजर अस्वद के पास आए और उन्होंने हजर अस्वद को चूमा, फकाला इन्नी अअलमु अन्नका हजर, और क्या कहा, मैं जानता हूं तू एक पत्थर है, ला तदुर वला तनफा, तू ना नुकसान पहुंचा सकता है ना फायदा पहुंचा सकता है, वलौला अन्नी रायतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युकब्बिलुका मा कब्बलतुक, लेकिन अगर मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुझे चूमता ना देखा होता तो मैं तुझे कभी नहीं चूमता। यानी उन्होंने कहा तू पत्थर है, तू फायदा नुकसान नहीं पहुंचाता, मैं क्यों चूमू तुझको, ऐसी कोई बात तेरे अंदर नहीं कि मैं तुझको चूम, पत्थर है तो क्या फायदा क्या नुकसान कुछ भी नहीं, लेकिन मैंने क्या, मैं क्यों चुम रहा हूं? तो अकल कह रही है इसमें क्या है, इसको काहे को चुमने का, अकल कह रही है लेकिन क्यों चुम रहे हैं? तो मालूम है अकल पर किसको तरजीह दी जाएगी, तो बाद काहे को करने का ऐसा, लेकिन हमारे नबी ने किया तो हम भी करते हैं, समझ में आई बात? बाद लोग कैसे पूछते हैं ये ऐसा क्यों है, जोहर की खामोश, असर की खामोश, मगरिब की किरात, फजर की किरात, ईशा की, ऐसा क्यों? जवाब क्या देंगे, बहुत सवाल बोलते हैं, हाँ ये बहुत भारी सवाल है, ऐसा रहेगा वैसा रहेगा वैसा रहेगा। तो सबसे सेफ रास्ता क्या है, वो एक जुमले में खत्म हो जाता है, लेकिन अगर कुछ हो नहीं, अब कुछ तो हो सकता धूप में बेचारे बहुत थकते होंगे करके रोजे से भी रहते थे वो लोग, और इस वजह से वो लोग फिर उसका मतलब दिन में क्या तिलावत नहीं करते थे, यानी हर चीज मतलब सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल पैदा हो सकता है। इसलिए जो जवाब अकल की बुनियाद पर, मुजर्रद अकल की बुनियाद पर हो, कोई ना कोई आके उसको तोड़ सकता है, क्योंकि उससे कोई अकल वाला रहता है। इसलिए मुजर्रद सिर्फ अकल की बुनियाद पर जवाब कभी देना
नहीं चाहिए। उससे अच्छा जवाब कौन सा होता है जो नकल की बुनियाद पर हो। हमारे नबी ने ऐसा किए, वजह बताए नहीं, बस डॉक्टर साहब ने गोली दिए, क्या होता बताए नहीं, खाए तो फायदा होता, खाओ चुपचाप, ये नीली क्यों ये पीली क्यों मत करो, बस खाने से क्या होता है फायदा होता है। हमारे नबी ने ऐसे सिखाया, ऐसा करने में फायदा है, जन्नत में जाएंगे, बस हमको इतना ही चाहिए, हमको और ज्यादा बहस की जरूरत नहीं है। हिकमत तलाश करना एक और चीज है, लेकिन अपनी अकल से कोई हिकमत उसकी फिक्स कर देना है गलत बात है। हो सकता है ऐसा आदमी सोचे, ये और बात है, क्या वजह हो सकती है, लेकिन अपनी तरफ से हम तय कर सकते हैं कि ये वजह है। बहुत सारे लोग बोलते हैं, एक साहब बोलने लगे नमाज में बहुत हिकमत है, क्यों? बोले नून का ये मतलब निकलता, मीम का ये निकलता, अलिफ का ये निकलता, जाय का ये निकलता है। बोले ये नमाज है। बोला नमाज अरबी का है ही नहीं, ये फारसी का है, अरबी में सलात बोलते हैं उसको, आपका पूरा नून गया अभी। अरे हाँ, ऐसा होता है। तो अपने हिसाब से कुछ भी आदमी तय करे अगर तो वो गलत होता है, इसलिए क्योंकि आदमी अपनी अकल और अपने इल्म की बुनियाद पर ही बोलता है, उसको मालूम नहीं रहता कि अपनी हद कहां है। तो यहां पर उमर रजी अल्लाह तआला ने क्या कहा, मेरी अकल से निकलता है कि नहीं चुमना चाहिए, लेकिन मैं क्यों चुम रहा हूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने देखा है। ये बुखारी मुस्लिम में है। तो मालूम है अकल पर किसको तरजीह देना चाहिए, सुन्नत को, नकल को, दलील को। अली रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, लौ काना अद-दीन बिर-रायी लकाना असफलुल खुफ्फ औला बिल मस्ह मिन आलाहु। अगर दीन का मदार राय पर होता, मुजर्रद अकल पे होता, जो अकल में आया करो, अगर दीन का मदार राय पर होता तो खुफ, खुफ किसको कहते हैं, खुफैन, खुफ जो चमड़े के मोजे होते हैं उनको क्या कहते हैं, खुफैन, और जो कपड़े के होते हैं उसको क्या बोलते हैं, जौरबैन, जौरबैन, दूरबीन नहीं, जौरबैन। लकान असफल खुफी औला बिल मस्ह मिन आलाहु। अगर दीन का मदार सिर्फ अकल पर होता तो मोजों के नीचे के हिस्से पे मसा करने की ज्यादा जरूरत होती ऊपर से, क्योंकि धूल कहां लगती है, मिट्टी कहां लगती है, नीचे, तो कहां धोना चाहिए, कहां मसा करना चाहिए, नीचे। लेकिन मैंने क्या कहते हैं, वकद रअयतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमसहु अला ज़ाहिर खुफैही। लेकिन मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है कि आप अपने खुफैन के कहां मसा करते थे, वाहिर, वाहिर, वाहर, ऊपर का हिस्सा बोलते हैं उसको, ऊपर के हिस्से पे आप क्या करते थे, यानी मोजे पांव है तो मसा कैसा करेंगे, बस इस तरह से, नीचे करेंगे नहीं, सुन्नत से साबित नहीं है। इसको इमाम अहमद अबू दाऊद वगैरह ने रिवायत किया है। तो इन दो रिवायतों से बात मालूम हुई कि अगर चाहे कोई बात अकल में न आती हो लेकिन सुन्नत से साबित हो तो क्या करेंगे, अमल किसके मुताबिक होगा, अकल या नकल, नकल, यानी जो सुन्नत से नकल होता आया, कॉपी होता आया, उस पर हम अमल करेंगे। समझ में आया, आपके लिए होमवर्क यही है, हमारा दर्स मुकम्मल हो गया। ये जो आखिरी के दो दो रिवायतें हैं, एक हजरत उमर की और दूसरे हजरत अली की, इसमें क्या क्या बातें छुपी हुई हैं, आप अकल चला के अगली मर्तबा सोच के आएंगे और मैं पूछूंगा इनमें क्या बातें आपको समझ में आई। अगले दर्स में हम इब्तदाई कुछ लम्हात में ये दो चीजें हम देखेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। और अगला दर्स हमारा होगा जो आखिरी दर्स है, बिदात और उसके नुकसान, फिर उसके बाद हम बिदात शुबात और उनका इजाला करेंगे, बिदात और उनके नुकसान 69 पे है, बिदात और उसके नुकसान। तो अगला दर्स हमारा वो शुरू होगा इंशाल्लाह।